जानते कि हमारे बच्चे को हम धीरे धीरे खुद ही जहर पिला रहे थे, घर में बैठ के अपने हाथों से पिला रहे थे। मैं नहीं चाहूँगा कि किसी और के बच्चे के साथ भी ऐसा हो। बहुत एक्टिव बच्ची थी। नमस्कार, मैं हूं डीके और स्वागत है आपका हमारे चैनल डीके फार्मा डॉग्स में। आज हम बात करने वाले हैं उस डरावनी सच्चाई के बारे में जो माँ बाप, डॉक्टर और सरकार को झकझोर के रखती। एक आम सी खांसी की दवा जो बच्चों को खांसी से आराम के लिए दिया गया था, लेकिन उस दवा ने मासूम बच्चों की जिंदगी छीन ली। आखिर ये हुआ कैसे? क्या उस दवा में जहर मिला था या क्या सरकार ने बिना किसी जांच के इसे मंजूरी दे दी थी? और क्या ये पहली बार हुआ है? चलिए जानते हैं पूरा सर्च रिपोर्ट और सबूत के साथ। सबसे पहले बात मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा जिले की। अगस्त 2025 में कुछ बच्चों को हल्की खांसी और बुखार हुआ, फिर उल्टी हुई। 3-4 दिन बाद पेशाब आना भी बंद हो गया और किडनी धीरे धीरे काम करना बंद कर दी। बच्चे सहन नहीं कर पा रहे हैं वो दवाई, बताइए। जबकि 2 ml कितना होता है? 2 ml 4 बार भी दिया मैंने, 8 ml होता है मात्र। उतने में बच्चे की किडनी ने फंक्शन करना बंद कर। पहली मौत 2 सितंबर 2025 को शिवम नाम के 4 वर्ष के लड़के की हुई। और जब कुछ बच्चे और बीमार हुए और उनमें क्लिनिकली रूप से वही लक्षण बार बार दिखाई दिए, उल्टी, पेशाब बंद और किडनी फेलियर, जिसके बाद लोकल डॉक्टर्स अलर्ट हो गए और उन्होंने केस हिस्ट्री मिलाकर पाया कि कई परिवारों ने एक ही ब्रांड की खांसी की दवा दी थी। ये सूचना पाते ही राज्य सरकार ने उस सिरप की बिक्री पर रोक लगा दी और सैंपल लैब में भेज दिया। घटना सिर्फ एमपी तक सीमित नहीं रही। एमपी में जो क्लस्टर मिला वही पैटर्न राजस्थान में भी देखने को मिला। अब बारी थी डॉक्टर के शक पे भेजे गए दवाओं के बैचेस के जांच की रिपोर्ट की। और जब स्टेट लैब की प्रारंभिक रिपोर्ट आई तो सबको चौंका दिया। सिरप में डैथलीन ग्लाइकोल पाया गया। अनुमानित मात्रा 46 से 48.6% तक। सोचिए, अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा मानक FDA USP में इस कंपाउंड की एक्सेप्टेबल लिमिट 0.10% ही मानी जाती है। यानी जो दवा में मिला वो मानक से ज्यादा था। जरा सोचिए, ये जो DEG यानी डैथलीन ग्लाइकोल है, ये कोई दवा वाला इंग्रेडिएंट नहीं होता, बल्कि ये इंडस्ट्रियल केमिकल है जो कार के एंटीफ्रीज, ब्रेक ऑयल और पेंट थिनर जैसे प्रोडक्ट में इस्तेमाल किया जाता है। इसका काम होता है कम तापमान में भी चीजों को जमने से बचाना। अगर ये मानव शरीर में चला जाए तो धीरे धीरे जहर का काम करता है। 2022 WHO की एक रिपोर्ट में साफ लिखा था कि जिन दवाओं में डैथलीन ग्लाइकोल पाया गया, उन्होंने बच्चों की किडनी को फेल कर दिया और मौत तक पहुंचा दिया। क्योंकि ये कोई पहली बार घटना नहीं हुई है, इससे पहले भी ऐसी घटनाएं हो चुकी हैं। पहली घटना गाम्बिया 2022 की है। इंडिया टुडे की रिपोर्ट की मान यह घटना उस समय सामने आई जब वहां के स्वास्थ्य विभाग ने 66 बच्चों की मौत की रिपोर्ट दी जो एक्यूट किडनी फेलियर से पीड़ित थे। 5 मरे बच्चे 2 वर्ष के थे। जांच में पाया गया कि ये मौत कुछ भारत मेड कफ सिरप से जुड़ी हुई थी जो मेडन फार्मास्यूटिकल हरियाणा द्वारा बनाई गई थी। इन सिरप में WHO और WHO ट्रस्टेड लैब्स ने पाया कि डैथलीन ग्लाइकोल और इथिलीन ग्लाइकोल जैसे टॉक्सिक कंटामिनेंट मौजूद थे जो दवाओं की मैन्युफैक्चरिंग में नहीं होने चाहिए। दूसरी घटना उज्बेकिस्तान के दिसंबर 2022 में हुआ था। यहाँ के स्वास्थ्य मंत्रालय ने रिपोर्ट दिया कि लगभग 18 बच्चों की मौत हो गई है डॉक 1 मैक्स नामक सिरप लेने के बाद, जिसे भारत की कंपनी मैरियन बायोटेक प्राइवेट लिमिटेड नोएडा उत्तर प्रदेश ने बनाया था। यही सिरप बाजार में एम्ब्रोनॉल और डॉक 1 मैक्स नाम से मौजूद था और WHO की लैब टेस्टिंग में पाया गया कि इन सिरप में डैथलीन ग्लाइकोल या इथिलीन ग्लाइकोल जैसे खतरनाक कंटामिनेंट मौजूद थे।
जांच में पाया गया कि इन सिरप में भी डेथिलीन ग्लाइकोल और इन जैसे टॉक्सिक कंटामिनेंट्स मौजूद थे, जो कि दवाओं के मैन्युफैक्चरिंग में नहीं होने चाहिए। और सबसे चौंकाने वाली बात यह थी कि दोनों जगहों की मौतें इंडिया मेड कफ सिरप से जुड़ी थी, जो कि इंडियन फार्मास्यूटिकल कंपनी द्वारा बनाई गई थी। अब सवाल उठता है कि अगर ये जहर था तो खांसी के सिरप में आया कैसे? असल में खांसी के सिरप जैसे दवाओं में एक सॉल्वेंट मिलाना पड़ता है, जिससे दवाई के बाकी इंग्रेडिएंट घुल जाए। इसके लिए आमतौर पे ग्लिसरीन या फिर प्रोपाइलीन ग्लाइकोल इस्तेमाल होता है, जो इंसान के लिए सुरक्षित माना जाता है। लेकिन कुछ बेईमान इन महंगे कंपाउंड की जगह डेथिलीन ग्लाइकोल डाल देते हैं, क्योंकि दिखने में ये एक जैसा होता है। फर्क बस इतना होता है कि डेथिलीन ग्लाइकोल सस्ता पड़ता है, और यही सस्ता इनका मिलावट उन सैकड़ों मासूम बच्चों की जिंदगियों की कीमत बन जाता है। एमपी और राजस्थान केस से जुड़ी श्रीसन फार्मास्यूटिकल कंपनी, जो तमिलनाडु से है, उस पे आरोप है कि इन्होंने बिना वैलिड अप्रूवल और इनकम्प्लीट डॉक्यूमेंट के सिरप बनाया। जानकारी के मुताबिक टेस्टिंग रिकॉर्ड अधूरे थे, कई सर्टिफिकेट ऑफ एनालिसिस गायब थे, मैन्युफैक्चरिंग के दौरान क्वालिटी चेक प्रोसेस फॉलो नहीं किया गया, कंपनी लाइसेंस टेम्परेरी सस्पेंशन में है, फैक्ट्री सील कर दी गई है। लेकिन यहां से एक बड़ा सवाल उठता है, अगर रिकॉर्ड अधूरे थे तो अप्रूवल मिला कैसे? सवाल सिर्फ एक कंपनी का नहीं, पूरे सिस्टम का है। दवा का काम इलाज करना होता है, जान लेना नहीं। जरा सोचिए उस माँ का जो अपने बच्चे को गोद में बिठा के अपने हाथों से वो सिर्फ इस उम्मीद में पिलाई होगी कि उसका बच्चा खांसी से परेशान नहीं रहेगा। एक माँ अपने बच्चे को इस उम्मीद से दवा देती है कि उसका बेटा अब बीमारियों से परेशान नहीं रहेगा। जरा सोचिए उस माँ पे क्या बीती होगी अगर उसको पता चला होगा कि जो सिरप वो अपने हाथों से दी है वो दवा नहीं, जहर था, जिससे उसका बच्चा मर गया। ये दर्द शब्दों में बयान नहीं किया जा सकता। ये मौत सिर्फ उस बच्चे की नहीं जिसकी माँ उसके लिए बिलख रही है। ये मौत उस बच्चे की नहीं जिसका बाप आज उसको गोद में उठा के आंसू बहा रहा है। ये मौत उस भरोसे की है जो पूरा देश दवा और सिस्टम पर करता था। दोस्तों, ये कहानी सिर्फ सिरप की नहीं है। ये कहानी उस भरोसे की है जो हर माँ अपने बच्चे को दवा देते वक्त भगवान पर करती है। पर सोचिए, जब वही दवा जहर बन जाए तो क्या सिर्फ एक कंपनी दोषी है, या वो पूरा सिस्टम जो आंखें मूंद कर अप्रूवल देता है? हर मौत के पीछे सिर्फ एक केमिकल नहीं, बल्कि किसी की लापरवाही, किसी की जल्दी और किसी का लालच छुपा है। कभी गाम्बिया में, कभी उज्बेकिस्तान में और अब हमारे देश में। सवाल वही है, क्या हमारी दवाएं सच में सुरक्षित हैं? अब वक्त आ गया है आवाज उठाने का, ताकि अगली बार किसी माँ को इन दवाओं की वजह से अपना बच्चा ना खोना पड़े। हम सबको मिलकर इस गंदे सिस्टम के खिलाफ खड़ा होना पड़ेगा।